Check this. हाँ एक डासिया लगा दो पीछे, बस बस ठीक है ठीक है। I'm out. Need ammo. तूने डीपी भी उठा लिया तो वो भी उठा लिया। I got supplies. नच रहा है, पुराने नच के दिखा मुझे। ये गाड़ियां फाड़ेगा कौन बच्चे? तू मार रहा है एक एमो इनके टायरों पे, कार 98 की। ये ऊपर गाड़ी खड़ी हुई है, Marked a location. लाले चेक कर जरा। जो की बिलाल चोटी पे पहाड़ी खड़ी है। नजर आई है बिलाल? बंदे नजर आई? दो Enemies ahead. हैं। दो बंदे हैं, इन पे पुश मारते हैं दो इन पे, सबर गाड़ियां कर। हैं। चलेगी। हाँ दो गाड़ियाँ हवा में उड़ रही है, भाग रहे हैं। लाओ। आनंद एक परमिट अप्लाई किया हुआ है। डालते हैं टीएस। हाँ अच्छा। और मूवी जो है बताना वाटर हाँ क्या बोल परमिट क्या वाटर। हाँ WRD लिख दो ना। ठीक है। और कोई भी नहीं आया यार। तेरा उस्मान ने तूने इतना टाइम आया करवा दिया। अभी मेरे 10 ही किल होते। मुझे गन लेना फराना कुछ बोल रही, खाने को बोला ही नहीं जा रहा। मैसेज में कुछ बोल रहा है। खाने बनाने के लिए बंदे सो रहे हैं, उनसे डर रहा है। बोलो रंजीत को हेलो बोलो। रुक मैं टायर पंचर कर पानी से। स्टिन करके जाते थे ऐसे हो। ओ पिंग आई। हाँ मार इन्हें, मार पानी से पानी से तबाह हो गया। ओए यार बिलाल क्या किया यार?
यार मैंने क्या किया है? इकट्ठे होके तो फरहान, मारना शुरू हो गया यार। यार फरहान ये क्या कमाल किया है? हो गया यार फलाने यार, क्या यार सारी Good मेहनत पे job. पानी फेर दिया यार तुम लोग। Come to यार me. कमाल है यार कसम से यार। Good job. लूट के क्या बकवास है यार, मैं इतनी मेहनत से मैं धुआं निकाल रहा हूँ और तुम लोगों ने मार ही दिया है। बस ये फरहान साहब जो है ना, फरहाने ने लाल ने माल देख कितना इकट्ठा किया हुआ। मैं ऑल पे जाके तुम्हारी लोकेशन बताता हूँ। हेलो भाई, कोई सुन रहा है? कोई सुन रहा है? बताओ, मैं तुम्हें एनिमी की लोकेशन बताता हूँ। हेलो हेलो, और भाई कोई जवाब दे, मैं तुम्हें अपने साथियों की लोकेशन बताता हूँ। यार बरार बहुत गलत हुआ है यार, क्या चवन मारी है यार। तुम लोग, मैं मार रहा हूँ उस बस्ती को, साथ दो बंदे और शुक्र है जुड़ गए। मैंने, शुक्र है मैंने ओहो